गुड मॉर्निंग पीपी टू क्लास। हाउ आर यू बेटा, कैसे हैं आप सब। आज बेटा आपकी इंग्लिश की क्लास में हम साउंड ऑफ ए करने जा रहे हैं। ठीक है, पहले भी हम साउंड ऑफ ए कर चुके हैं, उसमें हमने एडी साउंड, एजी साउंड, एटी साउंड किया है। आज बेटा हम करेंगे ए पी साउंड, ए पी साउंड। ओके, तो पहले हमने कौन कौन से साउंड किए हैं, ए डी साउंड, ए जी साउंड, ए टी साउंड। ठीक है, उनमें क्या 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 किया था, डी प्लस एडी क्या बन गया, डैड। ठीक है, डी प्लस एडी, सबसे पहला हमारा एडी साउंड था ए में, ए साउंड में, तो डी प्लस एडी, डी एडी डैड। फिर हमने जी किया, डी प्लस क्या था, ए जी, बी प्लस ए जी क्या बनेगा, बैग, बी प्लस ए जी बैग। नेक्स्ट था एम प्लस ए टी, एम ए टी मैट। तो हम ए साउंड के साउंड ऑफ ए में एडी साउंड, एजी साउंड, एटी साउंड कर चुके हैं। आज हम करेंगे एपी साउंड। एडी में क्या था, डी प्लस एडी डैड, बी प्लस एजी बैग, एम प्लस एटी मैट। ठीक है, इसी तरह से आज हम करेंगे एपी। चलिए करते हैं एपी साउंड। सी प्लस ए पी इक्वल टू क्या बनेगा, सबसे पहले हम सी राइट करेंगे, फिर ए पी। ठीक है, क्या बन गया, सी प्लस ए पी, सी ए पी कैट, सी प्लस ए पी, सी ए पी कैट। नेक्स्ट है एम प्लस ए पी, क्या राइट किया हमने, एम प्लस ए पी। एम क्या है, अल्फाबेट है, लेटर है। ठीक है, एपी क्या है, साउंड, और ये दोनों मिलके क्या बनाएंगे, वर्ड। अल्फाबेट मींस लेटर प्लस साउंड इक्वल टू वर्ड। ठीक है, लेटर प्लस साउंड इक्वल टू वर्ड। ये लेटर है, ये साउंड है, ये दोनों मिलके एक न्यू वर्ड बनाएंगे। अब क्या होगा, फर्स्ट लेटर होगा एम, ए पी, क्या बन गया, एम प्लस ए पी, एम ए पी मैट, एम ए पी मैट। समझ आया पीपी टू क्लास। नेक्स्ट है क्या राइट किया मैंने, टी प्लस ए पी, टी प्लस ए पी क्या आएगा, फर्स्ट लेटर पहले हम टी राइट करेंगे, टी ए पी, क्या बन गया, टी प्लस ए पी, टी ए पी टैप, टी ए पी टैप। अच्छे से देखेंगे बोर्ड पे पीपी टू क्लास, ध्यान दीजिए। देख लिया है पीपी टू क्लास। आज आपने इंग्लिश की नोटबुक में टॉपिक डालना है साउंड ऑफ ए, साउंड ऑफ ए। उसमें आप ए पी साउंड डालेंगे, उसको सर्कल करेंगे, एंड नेक्स्ट
आपने क्या लिखा है? C प्लस AP। C है आपका लेटर, AP है आपका साउंड वर्ड, और दोनों मिलके क्या बन गए? लेटर एंड साउंड वर्ड मिलके बन गया आपका एक न्यू वर्ड CAP, कैट। CAP, कैट। नेक्स्ट है आपका M प्लस AP, M प्लस AP, MAP, मैप, MAP, मैप। नेक्स्ट है T प्लस AP, T प्लस AP, TAP, टैप, TAP, टैप। तो आपने अपनी इंग्लिश की नोटबुक में टॉपिक क्या डालेंगे? साउंड ऑफ ए, AP साउंड। ठीक है? C प्लस AP, CAP, कैट, CAP, कैट। M प्लस AP, MAP, मैप, MAP, मैप। T प्लस AP, TAP, टैप, TAP, टैप। CAP, कैप, CAP, कैप। MAP, मैप, MAP, मैप। TAP, टैप, TAP, टैप। क्लियर है PP2 क्लास? समझ आया आपको? साउंड ऑफ ए, AP साउंड। बेटा आपने अच्छे से साउंड्स को करना है, ठीक है? जो जो साउंड आपको सिखाया जा रहा है आप अच्छे से उसे रीड करेंगे एंड लर्न करेंगे। क्या करना है? रीड भी करना है, राइट भी करना है एंड लर्न भी करना है। ओके, थैंक यू।